से गाजर को पानी दे। ज़ीब्रा एक मौली का पौधा लगाता है और शेर एक गाजर का पौधा। ज़ीब्रा रोज आकर मौली के पौधे को थोड़ा थोड़ा पानी देता है और उधर शेर भी बड़ी मेहनत से गाजर को पानी देता रहता है। कई महीनों की मेहनत के बाद दोनों पौधे लंबे दरख्त बन जाते हैं। जब ज़ीब्रा मौली को जमीन से निकाल कर काटता है तो हैरत अंगेज तौर पर उसमें से सोने के सिक्के निकल आते हैं। लेकिन जब शेर गाजर को काटता है तो उसमें से काले बिच्छू निकल आते हैं। अब ज़ीब्रा ये सोने के सिक्के अपने प्यारे सब्सक्राइबर्स में बांटने जा रहा है।